सो दोस्तों ये है टीवीएस की स्पेशल एडिशन टीवीएस अपाचे RTR 164V एंड इसमें आपको क्या स्पेशल चीज़ें देखने को मिलती हैं तो वो है इसका सबसे पहले बुलअप वाला जो एग्जॉस्ट सिस्टम है। और ये जो कलर थी मैं यहाँ पर पीछे वाला जो रिम है ये रेड कलर का है जो थोड़ी सी रेसिंग राइवलरी फील कराता है। और ओवरऑल इसमें देखा जाए तो यहाँ पर आपको एडजस्टेबल लीवर्स देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ इसमें आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से ये कुछ स्पेशल एडिशन है। और अगर आप लोग मार्केट में कोई ऐसी मोटरसाइकिल देख रहे हो ना जो कि फीचर लोडेड हो और बेस्ट साउंडिंग मशीन हो तो डेफिनेटली आप ये वाली मोटरसाइकिल देख सकते हो।